लेक्सिस GS 300 2007 मॉडल गाड़ी है। लेक्सिस GS 300 है। कस्टमर का कंप्लेंट है कि ये गाड़ी क्रैंक हो रहा है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रहा है, इंजन घूम रहा है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रहा है। तब हमने इसके इग्निशन स्विच ऑन किया, इसमें इंजन का लाइट नहीं आ रहा है। तो इसमें इंजन का लाइट नहीं है, तो इंजन का लाइट नहीं आ रहा है। इसमें फ्यूल भी है। तभी सबसे पहले हम डिस्कनेक्ट करते हैं। ये गाड़ियों का जो कॉमन फेलियर है फ्यूल प्रेशर सेंसर को, तो हम सबसे पहले उसका कनेक्टर निकालते हैं। तो अगर उसमें मसला है, इंजन का लाइट आता है नहीं आता है, फर्स्ट स्टेप हम वहाँ से शुरू करते हैं। तो हमने इसको डिस्कनेक्ट करेंगे फ्यूल प्रेशर सेंसर को, क्योंकि इंजन का लाइट नहीं आ रहा है। तो अभी देखते हैं कि ये क्यों नहीं आ रहा है। तो हमने फ्यूल प्रेशर सेंसर को डिस्कनेक्ट किया, लेकिन फिर भी इंजन का लाइट नहीं आ रहा है। तो इसका ये मतलब भी हो सकता है कि किसी ने इंजन का लाइट कैंसिल किया हो, इंजन का लाइट निकाला हो। तो इसके लिए हम इसको स्कैनर लगाते हैं। अगर स्कैनर से ये कनेक्ट हो गया तो इसका मतलब है इसका कम्युनिकेशन पूरा सही है, इसका लाइट के अंदर प्रॉब्लम है या किसी ने इसका इंजन लाइट कैंसिल किया हुआ है। तो हम देखते हैं कि इंजन जब हम इसमें कनेक्ट करेंगे, ये मैक्सेदास अटोल कंपनी का है, पुराना मॉडल, बहुत अच्छा चलता है अभी तक। 10 साल से अच्छा चल रहा है। तो ऐसे में चलता है। इंजन को देखते हैं कि कम्युनिकेशन हो रहा है कि नहीं। अगर इंजन कम्युनिकेशन होता है तो इसका मतलब है कि इंजन का लाइट पहले से किसी ने कैंसिल किया है। तो हमने लगाया ऑटो स्कैन। ये थोड़ा 5 मिनट लेंगे, तो 5 मिनट के बाद फिर इसको देखते हैं कि कौन सा। तो अभी इंजन इसका कम्युनिकेट हो गया है, 4 कोड बता रहा है। तो इसका मतलब है कि इंजन का लाइट किसी ने कैंसिल किया हुआ है। इंजन का लाइट नहीं आ रहा है लेकिन इंजन कम्युनिकेट हो रहा है स्कैनर से। तो इसका जो मतलब है कि ये पहले से किसी ने इंजन का लाइट निकाला है या कैंसिल किया हुआ है। तभी देखते हैं कि क्या मसला है। तभी कोड को रीड करते हैं, देखते हैं कि इसमें क्या कौन सा मसला आ रहा है। तो ये देखो इंजन कम्युनिकेशन हो रहा है। तो इसमें जो कोड आ रहे हैं इवेपोरेटर एमिशन के हैं, पुरुष फ्लो के हैं, एग्जॉस्ट फिल्टर के हैं। तो स्टार्टिंग के साथ जो रिलेटेड कोड है इसमें नहीं है। तो इसमें क्या मसला है अभी हम चेक करते हैं। कोड को डिलीट करते हैं। अभी चेक करते हैं इसका स्कैनर के ज़रिए लाइव डाटा में इंजन स्पीड, ताकि हमको ये मालूम हो सके कि इसका क्रैंक सेंसर काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तभी फ्यूल प्रेशर चेक करते हैं। तो फ्यूल प्रेशर बिल्कुल बराबर है इसका। फ्यूल प्रेशर में बहुत प्रेशर से फ्यूल फेंक रहा है। तो अभी चेक करते हैं इसका स्कैनर के ज़रिए इंजन RPM, क्रैंक सेंसर का सिग्नल आ रहा है कि नहीं आ रहा है ECM में। कभी कभी उसमें भी मसला हो सकता है। तो इस वीडियो का मकसद है कि अगर गाड़ी स्टार्ट नहीं होता है तो अपने कैसे इसको चेक करना है। तो इसका क्रैंक पोल सारे क्रैंकिंग के साथ
ये जैसे कि आप देख सकते हैं, ये क्रैंक सेंसर के साथ इसका सिग्नल आ रहा है। तो नेक्स्ट स्टेप हम चेक करेंगे इग्निशियम कॉइल का स्पार्क। क्रैंक तो स्पार्क भी आ रहा है, तो गाड़ी का अंदर सिस्टम पूरा सही है। तो अभी देखते हैं कि इसमें क्या मसला है। तो दोस्तों नेक्स्ट डे मॉर्निंग के टाइम में हमने गाड़ी के ऊपर सल्फ लगाया तो गाड़ी एक सल्फ से स्टार्ट हो गया। पहले तो इंजन से बहुत ज़्यादा आवाज़ आया, लेकिन बाद में अभी साउंड नहीं है। फिर स्टार्ट हो गया, खुद बहुत स्टार्ट हो गया है और फॉल्ट इसका डिटेक्ट नहीं हुआ क्यों उसका पूरा सिस्टम सही काम कर रहा था। तो कभी कभी ऐसा भी होता है। तो अभी गाड़ी स्टार्ट है, उसमें ना कोई कोड आ रहा था इंजन से रिलेटेड, स्टार्टिंग से रिलेटेड, और उसका जो मैन्युअली तरीके से जो टेस्ट किया तो सब सही आ रहा था। इग्निशियम कॉइल का करंट भी आ रहा था और सब सही आ रहा था, फ्यूल प्रेशर भी सही था। चेक इंजन लाइट अभी भी नहीं आ रहा है, तो वो किसी ने पहले से कैंसिल किया हुआ है। तो इस तरह अपने सबसे पहले इसका स्पार्क चेक करना है, फ्यूल प्रेशर देखना है, और अगर इंजन का लाइट नहीं आते तो अपने फ्यूल प्रेशर सेंसर को डिस्कनेक्ट करना है।